हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल ए के एस क्लासेस में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा एक और परीक्षा का परीक्षा परिणाम घोषित कर दिया गया है। जूनियर असिस्टेंट 2019 टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट घोषित किया गया है, यानी कनिष्ठ सहायक 2019 का टाइपिंग रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। तो इस वीडियो में आपको इससे संबंधित पूरी जानकारी देखने को मिलेगी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, जिससे इस चैनल पर आने वाली कोई भी अपडेट आप मिस ना करें। साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइए, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, और हमारे अन्य वीडियो की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा जो आवश्यक सूचना जारी की गई है उसके अनुसार आयोग के विज्ञापन संख्या 4 परीक्षा 2019 कनिष्ठ सहायक प्रतियोगितात्मक परीक्षा 2019 के अंतर्गत विभिन्न विभागों में कनिष्ठ सहायक के कुल रिक्त 1403 पदों पर चयन हेतु संपन्न लिखित परीक्षा के आधार पर चयन के द्वितीय चरण के अंतर्गत टंकण परीक्षा हिंदी एवं अंग्रेजी हेतु अर्ह पाए गए 13,954 अभ्यर्थियों की टंकण परीक्षा राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अलीगंज लखनऊ केंद्र पर दिनांक 23 जून 2021 से 29 जुलाई 2021 के मध्य निर्धारित कार्यक्रमानुसार आयोजित की गई थी। आयोग की बैठक दिनांक 29 दिसंबर 2021 में लिए गए निर्णय एवं गोपन अनुभाग के पत्र दिनांक 30 दिसंबर 2021 द्वारा संसूचित सूची के अनुसार उक्त हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा के आधार पर 6,405 अभ्यर्थी सफल रहे हैं। उल्लेखनीय है कि उक्त के अतिरिक्त एक अभ्यर्थी की टंकण परीक्षा का परिणाम विदहेल्ड श्रेणी में रखा गया है, जिसका परिणाम अंतिम चयन आयोग के निर्णय के अधीन होगा। टंकण परीक्षा में 3,360 अभ्यर्थी असफल एवं 4,188 अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे हैं। चयन प्रक्रिया के अंतर्गत द्वितीय चरण की संपन्न हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा में सफल पाए गए उक्त 6,405 अभ्यर्थियों का परिणाम एवं एक विदहेल्ड अभ्यर्थी की सूची को प्रकाशित किया जाता है। अभ्यर्थियों की अर्हता अभिलेखार्थी परीक्षण यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कार्यक्रम के संबंध में आयोग की वेबसाइट UPSSC.gov.in पर सूचना पृथक से प्रकाशित की जाएगी। तो दोस्तों, जितने भी अभ्यर्थी सफल हुए हैं इस परीक्षा में उनको बहुत बहुत हार्दिक बधाई। और आप अपना परीक्षा परिणाम हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी, जहाँ पे जाके आप अपना परीक्षा परिणाम चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप सभी को बहुत बहुत बधाई। दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे सभी तक ये जानकारी पहुंच सके। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें, जिससे इस चैनल पर आने वाली कोई भी अपडेट आप मिस ना करें। तो दोस्तों, वीडियो के अंत तक जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अब अगली वीडियो में मुलाकात होगी। धन्यवाद।